हाय फ्रेंड, आज मैं खांसी के लिए एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जो कि किसी भी प्रकार की, अगर चाहे वो खांसी हो, चाहे वो सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो या एलर्जी टाइप की खांसी हो, इन सभी चीज़ों के लिए बहुत ही अच्छी है मेडिसिन आती है जिसका नाम है कफ ड्राफ। NL33 नंबर की ड्राफ आती है न्यू लाइफ कंपनी की। इसे कैसे यूज करना है तो 20 बूंद आधे कप गुनगुने पानी में दिन भर में 3 बार पिएं। और छोटे बच्चे कम से कम 10 बूंद आधे कप गुनगुने पानी में दिन भर में 3 बार पीना है। लगातार कम से कम 1 सप्ताह से 10 दिन 15 दिन तक इस दवा को यूज करेंगे तो आपकी खांसी बिल्कुल ही ठीक हो जाएंगी। तो आशा करता हूँ कि मेरी दी गई जानकारी आप सभी लोगों को बहुत ही अच्छी लगी हो। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।